नमस्ते दोस्तों, आज मेरे पास है पतंजलि च्यवनप्राश। मैं आपको बता दूं, ये ऋषि च्यवन ने इसका निर्माण किया था और इसके सेवन से उन्होंने पुनः यौवन प्राप्त किया था। आइए इसके बारे में थोड़ा जानकारी लेते हैं। इसके रोग निर्देश देख लीजिए। सर्दी, जुकाम, खांसी, श्वास, भूख न लगना, बुद्धि की कमजोरी, नाक, कान व गले के रोगों में लाभकारी है। हम सभी जानते हैं सर्दी जुकाम में इसका काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है और ये बहुत ही एक अच्छी औषधि है। इसकी लेने की विधि भी दी हुई है। दिन में 1 से 2 चम्मच ले सकते हैं दूध के साथ। और यहाँ पे पुनः पूरी की पूरी सूची जो है वो दी हुई है। पतंजलि का ये उत्पाद है। इसमें लगभग 51 जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है। आप देखना चाहें आप देख सकते हैं एक एक करके। चीनी है इसमें है भूमि आंवला, हरड़, काचूर, विदारी खंड, काकनाशा, काकोली, अश्वगंधा, द्रक्षा, शतावर, चव्या, वहारीकंड, पीपली मूल, प्रक्षेप इसमें बनाया गया है अभ्राग भस्म से, गोदंती भस्म से, पीपली छोटी, लौंग, दालचीनी, नाग केशर, केशर। इसमें बहुत ही यहाँ पे पूरा की पूरी जो सूची है वो दी हुई है कि इसमें क्या क्या चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है इसे बनाने के लिए। आप देख सकते हैं 1 केजी की ये है और इसका दाम है 260 रुपये। इसे मैंने पतंजलि चिकित्सालय से ख़रीदा था और इसका सेवन मैंने किया। बहुत ही अच्छा है। इसको लेने के बाद मुझे तो बिल्कुल भी सर्दी जुकाम इस ठंड में इस बार हुआ नहीं और इसीलिए मैं आप सभी को ये रेकमेंड करूँगा, इसका निश्चित ही सेवन करिए। अगर आप अक्सर सर्दी जुकाम से ग्रस्त रहते हैं, ये निश्चित ही उसमें लाभकारी होगा। तो ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए भारत चिकित्सा चैनल को और अपने कमेंट्स नीचे ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।